माशाल्लाह ऑस्ट्रेलियन तोतों के येलो येलो रेड आइज वाले कलर वाले बच्चे माशाल्लाह निकल आए हैं। मिनी व्लॉग में मैं सुबह सुबह आ जाता हूँ अपने सेटअप पे। सबसे पहले इनको पानी डालता हूँ तो टर्की अपने गुस्से में खड़ा होता है। फिर मैं आ जाता हूँ बर्ड्स एवरी में। तादाद बढ़ने की वजह से हमारी डाव अब मस्ती में आ गई और अंडे देने के लिए तैयार हो चुकी है। कुछ डाव की पुरानी टोकरी लगी हुई है तो उन्होंने अपनी अपनी जगह चॉइस कर लिया। इनकी मैंने न्यू टोकरी लगा के नेस्टिंग मटेरियल रख दिया और ये रेड आइज बजिस का बच्चा निकल आया। 6 अंडे देने के बावजूद सिर्फ एक ही बच्चा है चूहे। गर्मियों की वजह से अंडे खराब हो गए थे। सिर्फ ये रेड आइज की माँ बाप हैं जिन्होंने बच्चा निकाला है तो मुझे बहुत ज्यादा खूबसूरत लगा। जो मैंने टोकरी लगाई ये आगे बैठ भी चुके हैं। आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे अकाउंट को लाइक और फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।